नमस्कार। एक बार फिर से आपका हमारे चैनल यूट्यूब चैनल ऑनलाइन गवर्नमेंट जॉब में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो आज मैं आपसे यहाँ पे बात करने वाला हूँ आरआरबी ग्रुप डी की। तो ग्रुप डी में मैं आज यहाँ पे बात करने वाला हूँ कि आप यहाँ पे जो मॉक टेस्ट का जो लिंक है उस वह ओपन हो गया है। यहाँ पे वेबसाइट पे डाल दिया गया है मॉक टेस्ट का लिंक। तो आप किस प्रकार से देख सकते हो। तो आपको सबसे पहले तो जो ये ऑफिशियल वेबसाइट है ये लॉगिन करनी है। इसके बाद में यहाँ पे आपको जोन मिल जाएंगे रेलवे के डाउन में। तो आप किसी भी जोन पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप क्लिक करोगे आपके सामने एक न्यू टैब ओपन हो जाएगी। जैसे ही आप यहाँ पे अहमदाबाद पे क्लिक करते हो इस प्रकार से आपके सामने न्यू टैब ओपन हो जाएगी। अब यहाँ पे आपको मिलेगा कि कंप्यूटर आधारित परीक्षा अभ्यास हेतु लिंक मॉक लिंक। तो आपको इस लिंक पर ही आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करोगे आपके सामने कुछ इस प्रकार से नया शो हो जाएगी नई टैब। इसके अंदर आपको यहाँ पे जो वहाँ पे जाओगे तो लॉगिन की डिटेल आएगी। यहाँ पे आपका जो रजिस्ट्रेशन नंबर वगैरह वो पासवर्ड आपको यहाँ पे कुछ नहीं डालना है, क्योंकि यह एक मॉक टेस्ट लिंक है। यहाँ पे केवल आपको अभ्यास करना है। तो आपको यहाँ पे जो साइन इन का बटन यहाँ पे दिखाई दे रहा है डायरेक्ट इस पर ही आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करोगे ये प्रोसेसिंग करना स्टार्ट कर देगा। इसके बाद में आपको यहाँ पे कुछ रूल्स वगैरह आएंगे कि आपके एग्ज़ाम वगैरह का जैसा सेम पेपर आपको यहाँ पे मिलेगा वहाँ पर मिलेगा, ऐसा ही इस वेबसाइट पे डाला गया है। तो आपको यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक कर देना। जैसे ही आप नेक्स्ट पे क्लिक करते हो यहाँ पे आपको लैंग्वेज चूज़ का ऑप्शन आएगा आपके सामने। तो आपको यहाँ पे सेलेक्ट पे क्लिक करके यहाँ पे मैं यहाँ पे हिंदी चूज़ करता हूँ तो हिंदी पे क्लिक कर देता हूँ। इसके बाद में यहाँ पे जो डिक्लेरेशन का एक बॉक्स आपको दिखाई दे रहा है इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना। जैसे ही आप इस पर क्लिक करोगे आई एम रेडी टू बिगेन का ऑप्शन आपके सामने आ जाएगा। तो आपको इसके ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करते हो एक बार फिर से प्रोसेसिंग करेगा और आपको एक न्यू टैब के साथ यहाँ पे साइट ओपन हो जाएगी। तो जैसे कि अब आप देख रहे हैं यहाँ पे आपके सामने एक न्यू टैब है वह ओपन हो गई है। यहाँ पे आपका साइड में यहाँ पे आपका टाइम चालू हो जाएगा। ठीक है। जैसे कि यहाँ पे आपका साइड में यहाँ पे टाइम है जो लेफ़्ट साइड में यहाँ पे चल रहा है आपका। इसके बाद में टाइम आपका जो लेफ़्ट बचा है जो टाइम उसके बारे में बात कर रहा हूँ, सॉरी। इसके बाद में यहाँ पे आपके सामने इस प्रकार से यहाँ पे क्वेश्चन दिखाई देगा। इसके बाद में आपको करना क्या है, यहाँ पे नीचे डाउन में आपको बॉक्स दिखाई देंगे ABCD। आप यहाँ पर देख रहे हो ABCD। आपका जो भी क्वेश्चन का एकदम राइट आंसर है उसके ऊपर क्लिक करना है। जैसे ही आप क्लिक करते हो आपका क्वेश्चन नहीं हुआ अभी, आपको यहाँ पे साइड में मिलेगा सेव एंड नेक्स्ट का बटन यहाँ पे मिलता है। तो आपको जैसे ही आप इस पर क्लिक करते हो आपका जो ये क्वेश्चन है ये यहाँ पे ग्रीन कलर में यहाँ पे शो कर रहा है, हरे कलर में, और ये एक लाल कलर में यहाँ पे शो कर रहा है, क्योंकि आपने अभी ये क्वेश्चन नहीं किया ना ही देखा है। अभी देख लिया लेकिन किया नहीं है। और ये क्वेश्चन है जो नेक्स्ट अगले वाले ये आपने देखे नहीं है, इसलिए सफ़ेद कलर में ये शो कर रहे हैं। तो आपको यहाँ पे जो रेड कलर में यहाँ पे लाल कलर में शो कर रहा है इसके ऊपर एक बार फिर से हम यहाँ पे चूज़ कर लेते हैं। यहाँ पे कोई भी ऑप्शन जैसे ये चूज़ किया और इसके बाद में मैं यहाँ पे इसको एक बार कंफर्म नहीं करता हूँ, मार्क फॉर रिव्यू एंड नेक्स्ट टाइम इसको मैं करूँगा एक बार रिव्यू के लिए यहाँ पे छोड़ रहा हूँ। जैसे रिव्यू के छोड़ते हैं तो यहाँ पे बैंगनी कलर में यहाँ पे ये शो कर रहा है। आप देख रहे हैं कि आप एक बार फिर से जैसे ही आप इस क्वेश्चन पर पहुँच सकोगे, एक बार फिर से मैं यहाँ पे क्लिक कर देता हूँ किसी क्वेश्चन पे और एक बार फिर से मैं यहाँ पे सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक कर देता हूँ। तो इस प्रकार से आपका यह भी रेड हर ग्रीन कलर में शो हो गया। तो इस प्रकार से आप जो एग्ज़ाम है वह इसके ऊपर आप ट्राई कर सकते हैं किस प्रकार से आपका जो ऑनलाइन एग्ज़ाम होने वाला है उसकी। तो आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में इस वीडियो को भी शेयर करें। धन्यवाद।